की ओर करनी चाहिए सभी ज्योतिर्लिंगों की ऊर्जा अलग अलग है वहां सभी जगह पर से अलग अलग कामना की पूर्ति होती है शिव एक है लेकिन स्थान की महिमा है इसलिए बारह ज्योतिर्लिंग आप सबको कंठस्थ है आशा रखता हूं कोई तरह साण रोज बोलना चाहिए सुबह में मध्यान्ह शाम के समय सोते समय ब्रह्म मुहूर्त में कभी भी बारह ज्योतिर्लिंग को याद करने से मनुष्य की मानसिकता मजबूत बनती है ज्ञान की ज्योति उसके हृदय में प्रकट रहती है इसीलिए बारह ज्योतिर्लिंग के स्तोत्र रोज बोलना चाहिए और आप सबको कंठस्थ हैं जिनको कंठस्थ है वो साथ में कहेंगे जिन्हें कंठस्थ न ना वो ओट लिप मोमेंट करे मन संतोष था कि हमने आवड़े સૌરાષ્ટ્રે અમારી સાથે રહેજો એક મિનિટ અમારી સાથે રહેજો મને ખબર તમને આવડે છે પણ સંગે સંગે સાથે સાથે ગાજો આઈયે સૌરાષ્ટ્રે સોમ નાથ શ્રી શૈલે मल्लिका उज्जेल्या महाकानम् ओङ्कारं ममलेश्वरं परल्या वैद्यनाथं च दाकिन्या भीमशङ्कर सेतु बन्धे तु रामेशं नागेशं दारुकावने वाराणस्यां तु विश्वे त्रयंबकं गौतमे ते हिमालयेतु केदारं घोष्णेशं च जोतेर ज्योतिर्लिङ्गा सायं प्रातः पठे नर सप्त जन्म कृतं पापं स्मरणेन विनशति स्मरणेन विन कोई मनुष्य बारह ज्योतिर्लिंग को याद करते मनुष्य सात जन्मों के पाप में से मुक्त रहता है ऐसा महात्मा दिया परंतु ईश्वर का स्मरण करने से मानव में प्रसन्नता रहती है इसलिए निरंतर हमे जीवा पर ईश्वर का नाम होना ही चाहिए ईश्वर का स्मरण मनुष्य को सब कुछ देता है कामना मनोकामना पूर्ण करके आरोग्य प्रदान करता है उत्साह प्रदान करता है इसीलिए और कुछ भी ना कर सके और इस पवित्र श्राण मास में तो जितना करे इतना कम रहता है तुलसी के पास बैठकर पंचाक्षर मंत्र का जाप करें बिलुष के नीचे बैठकर बिलुष के पास बैठकर पार, पार्थेश्वर महादेव का पूजन करें पंचाक्षर मंत्र का जाप करें इस पवित्र श्राण मास में विशेष प्रकार से अलग अलग स्त्रोत्र का पारण करना चाहिए रुद्राभिषेक करना चाहिए अति रुद्रयाग करना चाहिए जितना हो सके इतना। पवित्र मास में थोड़ा सा किया गया कर्मा बहुत बड़ा फल इसीलिए तो सभी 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 पवित्र श्रावण मास में श्रवण करने की महिमा है श्रवण नक्षत्र युक्त पूर्णिमा के कारण उसको हम श्रवण कहते हैं लक्ष्मी ने बहुत महादेव की साधना की लेकिन विशेष करके महादेव लक्ष्मी जी को इस पवित्र मास में मिले, इस महीने में बिलुष की परिक्रमा करनी चाहिए इस महीने में बिलुष को स्पर्श करना चाहिए मैं मेरे शिवलहरी विपुल भाई के घर गया था तो मैंने मुझे दिखाया कि बापू बिल वृक्ष में तुरंत उसको स्पर्श किया मूल तो ब्रह्म रूप है मध्य तो विष्णु रूप है अगर तो शिव रूप है, है? बिलुष का दर्शन करें मूल में ब्रह्मा मध्य में विष्णु अग्रभग में भगवान स्वयं शिव है जिनके दर्शन करने और स्पर्श करने मात्र से सामान्य पाप नहीं अघोर पापों में से मुक्ति मिलती है भले यहाँ बड़ा बिल वृक्ष नहीं हो रहा लेकिन छोटा सा तो हो रहा है ना घर के अंदर तो है ना तुम्हारा घर में तुलसी जी हो अपना घर अंदर एक नानो बिल वृक्ष हो मोटू तो नहीं थे कि आप समझिए कि ये भारत देश अंदर એ વૃક્ષ ફેલાય શકે છે বেলુરક્ષ પણ ઘણા ભાયોગનાના ઘરની અંદર বেলુરક્ષ હોય છે અને ઘણાના ઘરમાં বেলુરક્ષ ન હોય જેના ઘરમાં તુલસી ન હોય મીઠા લીમડા હોય એ આપડા ગુજરાતી હોય એટલે આપકે ઘર મેં છોટા સા বেলુરક્ષ હે ઓર તુલસી પત્ર હે તો જરૂર ઉસકે પાસ બેઠકર ઓર ઇસ મહિને મે વિશેષ પ્રકાર સે বেলુરક્ષ ઓર તુલસી કે પાસ સે દીપ પ્રજ્વલિત કરકે

પગમાં કઈ વાંધો નહીં મેં કીધું ત્યાં કાર્યક્રમ આવી ગયો છે ભજન નો કાર્યક્રમ જાવું પડે એમાં બધું કરવું પડે પણ તમારી યાદ મારી સાથે છે જો આ તમારા આ તમારા મંજીરા આ ભારતમાં યાદ રાખીશ ને જાઉં છે નરેન્દ્રભાઈ ભલે ભલે ખૂબ ખૂબ આશીર્વાદ આપ તંદુરસ્ત રહો હસતા ખેલતા રહો ખૂબ તાલીઓડે અમારે નરેન્દ્રભાઈને આશીર્વાદ પ્રદાન કરીએ ખૂબ હૃદયથી આપને પ્રણામ અને આપના સહકાર બદલ અમારી પૂરી ટીમ આપને ખૂબ ધન્યવાદ આપે છે અને આપને ખૂબ હૃદયથી પ્રણામ હર હંમેશા પ્રસન્ન રહો અને પ્રભુ કાર્યમાં સમર્પિત છો એ બદલ ખૂબ તાલીઓડે આપણે વધાવીએ છીએ एक हमारा प्यारा भजन है जीवन में सब कुछ छूटे हैं लेकिन महादेव का भजन नहीं छूटना चाहिए हलता चलता बेचता उड़ता खाता पीता उगता जागता गर्मा मनमा समसानमा ये हमारा प्यारा दो पंक्ति का है महादेव मुझे को देना सहारा महादेव मुझे को देना सहारा कहीं छूट न जाए नाम तुम्हारा कहीं छूट न जाए नाम तुम्हारा महादेव मुझको सहारा महादेव मुझे को देना सहारा कहीं छूट न जाए नाम तुम्हारा कहीं छूट न जा है दुनिया ए मारे, ए मारे, ए मारे। तेरे रास्तों से हटाती है दुनिया इशारों से मुझको नचाती है दुनिया इशारों से मुझको नचाती है दुनिया समझू न जग का झूठा इशारा समझू न जग का झूठा इशारा कहीं झूठ न जाए नाम तुम्हारा कहीं झूठ न जाए नाम तुम्हारा महादेव मुझको देना सहारा महादेव मुझे को देना सहारा कहीं छूट न जाए नाम तुम्हारा कहीं छूट न जाए नाम तुम्हारा को याद करे जीवन में कोई फरियाद नहीं रहेगी जो महादेव को याद कर रहा है महादेव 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 महादे सर्व पाप हरम परम महादेव महादे, महादे, महादे। महादेव महादेव शिवलोक मृदे न रह सिर्फ महादेव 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 शुभ शाम ज को भजता रू मैं तेरे प्रेम के गीत गाता रू मै सुबह शाम तुझको भजता रहू मैं तेरे प्रेम के गीत गाता रू गी गाता में गिरी कहे तेरा नाम जग से निराला गिरी कहे तेरा नाम जग से निराला कहीं कई न जाए नाम तुम्हारा कई सुडन या देव मुझको देना सहारा महादेव मुझको देना सहारा कहीं छूट न जाए नाम तुम्हारा कहीं छूट न जाए नाम तुम्हारा कहीं छूट के मन में एक दिन चिंता प्रकट हुई ब्रह्मा जी चिंतित हो गए और ब्रह्मा जी ने सं, संपूर्ण देवलोक को आमंत्रित किया देवता भी आए देवगण भी आए पूरा ब्रह्मलोक सबसे उपस्थित दिव्य होने लगा और सभी देवताओं ने देखा ब्रह्मा जी चिंतित क्यों है सभी देवताओं ने बहुत भाव और आदर के साथ पूछा कि ब्रह्मा जी आप हमारे पिता हैं और हम सभी आपकी संतान हैं आपके चेहरे पर थोड़ी सी चिंता व्यापी है ऐसा मुझे हम सबको दिखाई दे रहा है क्यों चिंतित हैं तब ब्रह्मा जी ने लंबी श्वास लेकर छोड़कर ब्रह्मा ने कहा देवताओं मैं आपका पिता हूं पर पिता का निजी स्वभाव रहता है उसका पुत्र उसकी पुत्री कितना ही सामर्थ्य उनके पास है लेकिन चिंतित रहते हैं बेटा और बेटी कितने ही महान है लेकिन उनके आगे तो छोटे ही रहते कितनी पढ़ी लिखी है ये मेरी बेटी है वही दे बहुत सारे बच्चों का ऐसा होता है कि मेरे पिताजी को कुछ भी गुजराती में कहीं खबर नहीं पड़ती मारा पप्पा नहीं कि ઘણા બાળકો મમ્મી ને કહે કે મમ્મી તને કઈ ખબર પડે તારી મમ્મીને અંગ્રેજી નથી આવડતું એવું તો સમજે એને કઈ ખબર નથી પડતી તારા કરતા દિવાળી એને વધારે જોઈ છે ઘણા બાળકો